आपकी ये गलती करने की वजह से आपके बजिस बर्ड भी ब्रीड नहीं करते हैं। सो अब में से बहुत सारे लोग बजिस बर्ड से ब्रीड लेने के बाद उनके केज से मटकी तो खोल देते हो, लेकिन उसके साथ एक बड़ी गलती कर बैठते हो, जिसके वजह से उनके मेल फीमेल का बॉन्डिंग टूट जाता है और वो लोग नेक्स्ट टाइम ब्रीड नहीं करते या फिर ब्रीडिंग में लेट करते हैं। दरअसल बजिस बर्ड का ब्रीडिंग कंप्लीट होने के बाद आप लोग उनके केज से मटकी खोलने के साथ साथ उनके मेल फीमेल को अलग कर देते हो, जिसके वजह से वो लोग नेक्स्ट टाइम ब्रीडिंग करने में दिक्कत करते हैं। इसलिए आप लोग ये गलती मत करो और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो।